This is Lexus LX 500D, an SUV worth 3.3 crores. इसका इंटीरियर कैसा दिखता है, आओ अंदर बैठ के देखते हैं। It comes with a 12.29 inches infotainment system with Android Auto and Apple CarPlay. इसके साथ नीचे एक स्क्रीन आपको मिलती है। साथ में जो स्क्रीन है ये गाड़ी की फंक्शनैलिटी बताती है। इसके अंदर आप ऑफ रोडिंग के दौरान सारे फीचर्स चेक कर सकते हो, एज इन कि आपकी गाड़ी के एक्सेल्स किस तरफ है, डिफरेंशियल किस तरफ है, इनफैक्ट जी फोर्स भी कहाँ कितना लग रहा है उसके बारे में भी जानकारी मिलती है। जी मॉनिटर इस गाड़ी के अंदर आता है। साथ ही साथ आपको डुअल क्लाइमेट कंट्रोल मिलते हैं, क्लाइमेट कंसियज मिलता है और अलग अलग ड्राइव मोड्स मिल जाते हैं। ड्राइव मोड में आप जाएंगे तो यहाँ से आप मोड भी सिलेक्ट कर पाएंगे। क्लाइमेट कंसियज मिलता है और अगर आपको गाड़ी को क्रॉल कराना है, इस बटन को दबाएंगे तो गाड़ी क्रॉल करने लगेगी, इस बटन को दबाएंगे तो गाड़ी एमटीएस मोड पर चली जाएगी। रियर सीट इज एज गुड एज अ बिजनेस क्लास सीट। यू गेट योर ओन इंफोटेनमेंट स्क्रीन ऑफ 10.3 इंचेस एंड एम्पल ऑफ लेग स्पेस, मतलब कि आपको लगेगा ये किसी 2 BHK फ्लैट से कम का एक्सपीरियंस नहीं देती।